Hello dear students, today we are going to start chapter 2nd from the book Flamingo, and that is Lost Spring, Stories of Stolen Childhood. Dear students, सबको पता है कि अपने seasons की बात करें तो spring सबसे अच्छी season होती है, और अपनी life में अगर age की बात करें तो childhood सबसे अच्छी age होती है, where we enjoy all the things without any tension. And here, writer compares childhood with the spring season and narrates the problems which takes away the enjoyment of childhood from the life of children and exploits their childhood. तो इस चैप्टर में राइटर अनीस जंग पर्टिकुलरली उन प्रॉब्लम्स को डिस्क्राइब कर रहे हैं जिनकी वजह से बच्चों का childhood spoiled होता है. So before starting this chapter, we must know in brief about the writer Anis Jang. तो अनीस जंग के बारे में थोड़ा जान लेते हैं. Dear students, इनका जन्म हुआ था राउरकेला, that is the city of Odisha में. And Anis Jang spends her childhood and adolescence in Hyderabad, अपना बचपन and adolescence. The age between 12 to 19 or 18 years, जिस एज में आप लोग हैं तो ये बचपन और एडल्सेंस दोनों ही एज को हैदराबाद में स्पेंड करती हैं. एंड शी ऑल्सो गेट्स हर एलिमेंट्री एजुकेशन फ्रॉम हैदराबाद एंड देन मूव्ड टू USA फॉर हायर एजुकेशन. तो पहले हैदराबाद में अपनी एलिमेंट्री एजुकेशन लेती हैं, उसके बाद में USA चले जाती हैं अपनी हायर स्टडीज के लिए. And both of her parents, mother and father, were writers. That's why she also opted a career as a writer. तो उनके मम्मी पापा दोनों ही writer हैं, writing work करते हैं, तो इसीलिए भी अपना writing में ही career बनाती हैं. She also edited a number of newspapers and wrote a number of columns in various famous newspapers of India and abroad as well. तो बहुत सारे newspapers में editing work करती हैं, column write करती हैं, India के भी write के लिए write करती हैं, abroad के लिए भी write करती हैं. And she also wrote a number of books, बहुत सारी books भी write करती हैं. And out of those books, there is one book that is Lost Spring, Stories of Stolen Childhood. तो एक book ये भी है. And this chapter is taken from this book, Lost Spring, Stories of Stolen Childhood. And in this chapter, she particularly highlights the problems of childhood, the problems which takes away the enjoyment, which spoils the childhood of children. तो इस chapter में particularly children's के childhood की problems को narrate किया गया है. तो before starting this first part, as we know, this chapter is divided in two parts. इस चैप्टर में दो पार्ट्स हैं. फर्स्ट वन, समटाइम्स आई फाइंड अ रुपी इन द गार्बेज, एंड सेकेंड वन, आई वांट टू ड्राइव अ कार. टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट फर्स्ट वन. सो बिफोर स्टार्टिंग देयर आर सम वर्ड्स. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस वर्ड्स? फर्स्ट वन, लुकिंग फॉर मीन्स टू सर्च समथिंग, किसी चीज की तलाश करना. Slong their daylight hours, to struggle persistently during daylight, means दिन के टाइम लगातार बिना थके स्ट्रगल करना. Roof over his head means रहने के लिए कुछ छत या जगह वगैरह. Perpetual state of poverty, endless state of poverty means कभी ना खत्म होने वाली गरीबी. Dark hut means means slums which are made to avoid daylight or hot sun. तो जो slums तेज धूप से बचने के लिए बनाए जाते हैं उनको बोलते हैं dark apartments. Clear? So let's start. Why do you do this? I ask Sahib, whom I encounter every morning scrounging for gold in the garbage dumps of my neighborhood.
साहेब लेफ्ट हिज होम लॉन्ग अगो सेट एम दिस द ग्रीन फील्ड ऑफ ढाका हिज होम इज नॉट इवन अ डिस्टेंट मेमरी देर वर मेनी स्टॉम्स दैट स्वेप्ट अवे देयर फील्ड्स एंड होम्स हिज मदर टेल्स हिम दैट इज वाई दे लेफ्ट लुकिंग फॉर गोल्ड इन द बिग सिटी वेयर ही नाउ लिव्स ओके When the writer encounters Sahib, जब writer Sahib से Sahib को देखती है, she almost every morning she encounters Sahib. लगभग हर एक सुबह writer Sahib को देखती हैं, वो इधर उधर घूम रहा होता है, particularly garbage के कूड़े कचरे के ढेर से कुछ ढूंढ रहा होता है. Something I find a rupee, sorry, sometimes I find a rupee in the garbage. That's why the title. तो कुछ कूड़े मोहल्ले में इकट्ठे कूड़े कचरे के ढेर से वो कुछ ढूंढ रहा होता है. तो राइटर उससे पूछती है, Why do you do so? आप ये क्या कर रहे हो, क्यों करते हो? Then I have nothing else to do. He mutters, looking away. तो वो पीछे देखता है और बोलता है, मेरे पास कुछ करने के लिए और है नहीं, इसीलिए मैं इस कूड़े के ढेर में कुछ मीन्स कुछ वैल्यूएबल मिल जाए, इसीलिए मैं इसको ढूंढता हूँ या ये करता हूँ. एंड साहब की मदर उसको बताती हैं कि कुछ टाइम पहले बहुत सारे स्टॉर्म्स आए और जो ढाका में ग्रीन फील्ड्स के बीच में उसका घर था, हरे भरे खेतों के बीच में उसका जो घर था, तो स्टॉर्म्स की वजह से उसका घर टूट गया, बर्बाद हो गया. एंड दे वर फोर्स्ड to live in big cities and search for gold and the cities such as where he was living at present time. So, aisa hi means uska ghar Dhaka mein tha, storms ki wajah se wo barbaad ho gaya, ud gaya ya toot gaya, jiski wajah se wo log force ho gaye bade cities mein aake basne ke liye aur wahan kuch living kamane ke liye, apni jeevika kamane ke liye means idhar udhar wo bhatakne lage. Okay. Then writer asked, "Why do you do this?" Then he replied, "I have nothing else to do." तो साहब कहता है कि मेरे पास और कुछ करने के लिए है नहीं, तो मैं क्या करूँ? Go to school, I say glibly, realizing immediately how hollow the advice must sound. तो writer कहती है कि आप स्कूल जाओ, अभी आप स्कूल एज में हैं, आप स्कूल जाइए, पढ़ाई करिए. तो जैसे ही राइटर बोलते हैं कि राइटर ने कहा है उससे गो टू स्कूल, तो तुरंत राइटर को इमिडिएटली यह रियलाइज होता है कि शी मेड अ हॉलो प्रॉमिस, हॉलो एडवाइस मींस एक ऐसा मींस उनको लगा कि ये ऐसी एडवाइस हमने दे दी है साहब को जो फुलफिल नहीं हो सकती आसानी से, एक झूठी सी तसल्ली दे दी है. देयर इज नो स्कूल इन माई चाइल्डहुड, When they build one, I will go. तो साहब कहता है, in my locality there is no school. मेरी लोकालिटी में कोई स्कूल है ही नहीं, मेरे आसपास कोई स्कूल है ही नहीं, तो मैं कहाँ जाऊँ? जब कोई स्कूल बन जाएगा मेरी लोकालिटी में मेरे आसपास, then I will go to school. तो मैं स्कूल जाऊँगा. At this, if I start a school, will you come? I ask half joking. Yes, he says, smiling broadly. तो राइटर उससे कहते हैं, If I start a school, will you come? तो उससे पूछते हैं कि अगर मैं ही कोई स्कूल शुरू कर दूं, तो आप आओगे पढ़ने के लिए? Half joking means आधे मन से, मजाकिया अंदाज में कह दिया कि अगर मैं कोई स्कूल स्टार्ट कर दूं, तो आप पढ़ने आओगे? Yes, he says, smiling broadly. Then Sahib smilingly answered yes, हाँ, कहता हाँ मैं जरूर आऊंगा, पढ़ने आऊंगा. A few days later, I see him running up to me. Is your school ready? And after some time, she noticed that Sahib was coming to her, and he asked, is your school ready? तो कुछ दिनों के बाद राइटर देखती है कि साहब उनके पास दौड़ता हुआ आता है और पूछता है कि आपका स्कूल रेडी हो गया, मैं पढ़ने आऊं?
इट टेक्स लॉन्गर टू बिल्ड अ स्कूल आई से इम्प्रेस्ड एट हैविंग मेड अ प्रॉमिस दैट वॉज नॉट मीन्ड बट प्रोमिस लाइक माइंड अबाउंड इन एवरी कॉर्नर ऑफ हिज ब्लीक वर्ल्ड। तो मैंने उससे कहा, मीन्स राइटर ने कहा कि बेटा स्कूल बनने में टाइम लगता है, स्कूल को बनाने में टाइम लगता है, एंड इट विल टेक अ लॉन्ग टाइम। तो जब राइटर ने ये कहा तो राइटर को थोड़ा इंसल्टिंग फील हुआ, एंड ये रियलाइज हुआ कि दैट शी हैड मेड अ फॉल्स प्रोमिस एंड द प्रोमिस लाइक द राइटर वन आर अबाउंड इन द एवरी कॉर्नर ऑफ द ब्लीक वर्ल्ड ऑफ सच स्टूडेंट्स। तो उन्होंने ये रियलाइज हुआ कि स्कूल बनवा देंगे, ये ऐसे जितने भी प्रोमिसेस हैं जो पूरे नहीं किए जा सकते आसानी से, वो इनकी लाइफ में एक बड़ी ही होप होते हैं, और जब वो टूटते हैं तो थोड़ा दुख होता है। तो ये ब्लीक वर्ल्ड हैं जो इनके लाइफ के, मीन्स चाइल्डहुड के हर एक कॉर्नर को अबाउंड करते हैं। तो राइटर को ये रियलाइज हुआ कि ऐसे प्रोमिसेस से ये लोग हर्ट होते हैं। आफ्टर मंथ्स ऑफ नोइंग हिम आई आस्क हिम हिज नेम, मीन्स काफी दिनों तक जान पहचान होती रही, बातचीत होती रही। देन राइटर आस्क्स हिज नेम वन डे, तो उसका नाम पूछती है राइटर, साहब ए आलम। ही अनाउंसेस, तो वो बताता है कि मेरा नाम क्या है, साहब ए आलम है। ही डज नॉट नो वॉट इट मीन्स, इफ ही न्यू इट मीन्स मीनिंग लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स ही वुड हैव अ हार्ड टाइम बिलीविंग इट। तो जब साहेब अपना नाम बताता है, साहेब आलम, तो राइटर सोचती है कि इसको अपने नाम का मतलब नहीं पता। ही डजंट नो द मीनिंग ऑफ हिज नेम दैट इज लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स। तो यूनिवर्स, लॉर्ड ऑफ यूनिवर्स इस साहेब आलम का मतलब है, और उसको मतलब पता भी चल जाए तो इसको आसानी से बिलीव नहीं होगा, एज इट वॉज द बैड टाइम और परपेचुअल पॉवर्टी फॉर हिम। तो अब उसके नाम के साथ में ये सिचुएशन उसकी मैच नहीं कर रही थी, इसीलिए उसको बिलीव करना बड़ा मुश्किल होगा। अनअवेयर ऑफ व्हाट हिज नेम रिप्रेजेंट्स ही रोम्स द स्ट्रीट्स विद हिज फ्रेंड्स एंड आर्मी ऑफ वॉर फूट बॉयज हु अपीयर लाइक द मॉर्निंग बर्ड्स एंड डिसअपीयर एट नोट। तो अपने नाम से, मीन्स साहब को अपने नाम का मतलब नहीं पता था, और अपने नाम के मतलब से बेखबर वो अपने ग्रुप के लड़कों के साथ, अपने एज के लड़कों के साथ गलियों में बेखबर घूमता था। और सुबह वो बच्चे, वो उसके ग्रुप पूरा, इसलिए सुबह सुबह मॉर्निंग में एवरीथिंग इज फ्रेश, सब कुछ फ्रेश होता है मॉर्निंग में, तो सुबह सुबह वो बच्चे भी बिल्कुल खिले खिले चेहरे के साथ दिखते थे। एंड डिसेंबर एट नून, और दोपहर में जैसे फूल मुरझा जाते हैं, वैसे ही उन बच्चों के चेहरे भी मुरझा जाते थे, और वो बच्चे जनरली बोर फूट, मीन्स नंगे पैर ही होते थे। ओवर द मंथ्स आई कम टू रिकॉग्नाइज ईच ऑफ देम, मीन्स कुछ महीने के बाद राइटर उनमें से हर एक को पहचानने लगे। वाई आर यू नॉट वेयरिंग चप्पल्स आई आस्क वन, तो एक दिन राइटर ने उनमें से एक लड़के से पूछा कि आप स्लीपर्स क्यों नहीं पहनते हो भाई, चप्पल क्यों नहीं पहनते हो। माई मदर डिड नॉट ब्रिंग देम डाउन फ्रॉम द सेल्फ ही आंसर्ड सिंपली, तो उस बच्चे ने आसानी से उत्तर दिया कि उसकी मम्मी ने उनकी स्लीपर्स को सेल्फ से उतार के उसे नहीं दिया। इवन इफ सी डिड ही विल थ्रो देम ऑफ एट अनदर हु इज वेयरिंग शूज दैट डू नॉट मैच। When I comment on it, he shuffles his leg feet and says nothing. I want shoes, says the third boy, who has never owned a pair of all his life. Okay. तो जब राइटर पूछती है कि आप चप्पल क्यों नहीं पहनते हो एक बच्चे से, तो वो कहता है कि मेरी मम्मी ने सेल्फ से चप्पल्स को, मीन स्लीपर्स को उतार के नहीं दिया। तो पास वाला एक लड़का खड़ा हुआ, वो थोड़ा मजाकिया मूड में कह देता है कि अगर उसकी मम्मी स्लीपर्स को उतार के दे भी दे तभी ये नहीं पहनेगा, ये फेंक देगा उनको।
फिर एड्स अनदर वन। और ये बात जिस बच्चे ने बोली थी, वो बच्चे शूज पहना था और वो शूज मिसमैच थे, कहने का मतलब शूज वो पेयरिंग में नहीं था, दो पेयर के अलग अलग शूज थे, तो मिसमैच थे। व्हेन आई कमेंट ऑन इट ही शफल्स हिज फीट एंड सेज नथिंग। तो जब उसने कमेंट किया राइटर ने, तो उसने कुछ कहा नहीं, बस अपने लेग को शफल किया, एक पे खड़ा था, दूसरे को दूसरे से सहारा ले लिया। आई वॉन्ट शूज, तो उसने कहा कि आई वॉन्ट शूज अ थर्ड बॉय हु हैज नेवर ओन्ड अ पेयर ऑल हिज लाइफ। तो तीसरे बच्चे ने कहा जिसके पास कभी भी अभी तक शूज नहीं थे लाइफ में, उसने कहा कि मुझे एक जोड़े शूज चाहिए। ट्रेवलिंग अक्रॉस द कंट्री आई हैव सीन चिल्ड्रन वॉकिंग बारफुट बेयरफुट इन सिटीज ऑन विलेज रोड्स। इट इज नॉट लैक ऑफ मनी बट अ ट्रेडिशन टू स्टे बेयरफुट इज वन एक्सप्लेनेशन। ठीक है, तो राइटर कहती है कि वो शहर शहर में घूमी है, गांव में घूमी है, एवरी जगह घूमी है, तो हर जगह उन्होंने पाया है कि लोग जनरली बेयरफुट ही हैं। तो वन ऑफ द एक्सप्लेनेशंस एक्सप्लेनेशन फॉर दिस रीजन इज इट इज एन ट्रेडिशन, इट इज अ ट्रेडिशन। तो लोग कहते हैं कि ये ट्रेडिशन है, गरीबी नहीं, एक ट्रेडिशन है जिसकी वजह से लोग नंगे पैर रहते हैं। आई वंडर इफ दिस इज ओनली एन एक्सक्यूज टू एक्सप्लेन अवे अ परपेचुअल स्टेट ऑफ पॉवर्टी। तो राइटर वॉज सरप्राइज दैट इट वॉज द रीजन टू एक्सप्लेन द डायर और एक्सट्रीम पॉवर्टी एंड दे मेड एन एक्सक्यूज ऑफ द पॉवर्टी बाय सेइंग इट इट वॉज अ ट्रेडिशन। तो राइटर बड़ी एक सरप्राइज होती है कि ये क्या मीन्स गरीबी को छिपाने का ये कैसा तरीका, इन्होंने अपनी गरीबी को छिपाने के लिए इसे ट्रेडिशन बता दिया। क्लियर। नेक्स्ट, आई रिमेंबर अ स्टोरी अ मैन फ्रॉम उडीपी वंस टोल्ड मी एज अ यंग बॉय ही वुड गो टू स्कूल पास्ट एन ओल्ड टेम्पल वेयर हिज फादर वॉज अ प्रीस्ट ही वुड स्टॉप सॉरी। तो राइटर को एक स्टोरी याद आती है कहाँ की, उडीपी की, जहाँ पे एक लड़का होता है जो स्कूल जाता है, और अपने स्कूल जाते रास्ते में वो एक टेम्पल से पास मीन्स टेम्पल के पास से गुजरता है, और उस टेम्पल में उसके पापा प्रीस्ट हैं, पुजारी हैं। ही वुड स्टॉप ब्रीफली एट द टेम्पल एंड प्रे फॉर अ पेयर ऑफ शूज। तो वो रोज टेम्पल के सामने रुकता था और शूज के लिए भगवान से प्रार्थना करता था कि वो उसको शूज दिला दे। 30 years later, I visited his town and temple, which was now drowned in an air of desolation. तो 30 साल के बाद राइटर फिर से उस गांव में विजिट करती है जो अब पूरी तरीके से चेंज हो गया था, किसमें, एयर ऑफ desolation. So today, up to this much. From tomorrow, we will start in the backyard. And till then, keep learning. And if you have any problem, then you can ask me. Okay? Thank you. Bye-bye.